हेलो गाइस, तो आप लोग का एप्पल का सेट लेना चाहते हो तो इस वीडियो को छोड़ के बिल्कुल भी मत जाना। तो चलिए गाइस, करते हैं वीडियो का स्टार्ट। इसका लुक देख लीजिए। सबसे पहले आप लोग काफ़ी बेहतरीन लुक दिया गया है, जिसको पीछे भी काफ़ी अच्छी तरह से डिज़ाइन किया गया है। दोस्तों चलिए इसके हाईलाइट के बारे में देख लेते हैं। तो दोस्तों इसका जो रैम है 512 GB रोम है। A15 बायोमेट्रिक चिप्स है, 12 एम्पियर प्लस 12 एम्पियर। रियल कैमरा है दोस्तों, फ्रंट कैमरा 12 एम्पियर का है। डिस्प्ले 5.4 इंच सुपर रेटिना XDR डिस्प्ले है, जिसमें दोस्तों 5GB सपोर्ट करता है। 5G 4G 3G 2GB सपोर्ट करता है। इसकी कीमत की बात करें तो दोस्तों 92,999 रुपये आपको लग रहा है। तो चलिएगा, इस वीडियो यहीं तक है अभी।